बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, हम आपकी खिदमत में प्रोग्राम हम और हमारी सेहत लेकर हाजिर हैं। और आज जो हमारी इस मजलिस का मौजू है वो बच्चों की खांसी का बायोकेमिक इलाज है। तो इसके मुतालिक क्योंकि बाज़ लोग बायोकेमिक इलाज को तरजीह देते हैं, बच्चे हों बड़े हों उनको ये बहुत माफिक आता है। तो अगर बच्चा माँ का दूध पी रहा है तो माँ को चाहिए कि वो अपनी ग़िज़ा के ऊपर बहुत एहतियात करे और सरद चीज़ें मौसम सरमा में या काबिज़ और बादी चीज़ें इस्तेमाल ना करे। ठंडे पानी में कोशिश करे कि अतुलवसा हाथ ना डाले। और इसके अलावा ये जो नुस्खा है माँ भी इस्तेमाल करे और बच्चे को भी इस्तेमाल कराएं। और अगर माँ ऊपर के दूध पे है तो बच्चे के जो बर्तन वगैरह हैं, फीडर है, इनकी सफाई का, बच्चे की सफाई का ख्याल रखे, उसके माहौल का ख्याल करे। इससे इंशाअल्लाह ताला बच्चा जो है अल्लाह के फजल के साथ बहुत तंदुरुस्त रहेगा और इसकी सर्दियाँ बहुत अच्छी तरह गुजरेंगी। तो जो नुस्खा है हम वो बयान करते हैं, वो किसी होम्योपैथिक स्टोर से या 6X में ले लें। वो नुस्खा है फेरम फास, मैगफास, काली सल्फ, नेटम सल्फ, काली म्योर, ये सब 6X में ले लें। और इसमें 1 से 2 औंस तक जो ग्लूकोज होता है, ग्लैक्टोज डी भी उसको कहा जाता है अमूमन, ग्लूकोज पाउडर, वो उसमें 1 से 2 औंस तक मिला के ग्राइंडर में अच्छी तरह उसको पीस लें। और तकरीबन 1 ग्राम उम्र के हिसाब से उसमें कमी बेशी की जा सकती है। 1 ग्राम सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 से 5 दफ़ा इस्तेमाल करा सकते हैं। नीम गर्म पानी में इस्तेमाल कराएं तो ज़्यादा बेहतर है और क्योंकि इससे जल्दी फ़ायदा होगा। और दिन में 4-5 खुराकें भी दे सकते हैं। जो भी फाका हो जाए इस वक्फे को बढ़ा सकते हैं। यात्रा की खांसी के लिए खुदा तआला के फजल के साथ बहुत मुफीद और मौसर नुस्खा है।